الرحيم. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. معزز سامعین و حاضرین، میں شروع میں اپنے عزیز القدر حافظ عثمان یوسف حافظہ اللہ تعالیٰ کا تین حوالوں سے شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں، کیونکہ نبی علیہ السلام کی حدیث ہے، من لم یشکر الناس لم یشکر اللہ، جو لوگوں کا شکریہ ادا نہیں کرتا وہ اللہ تعالیٰ کا بھی شکر ادا نہیں کر پاتا. پہلا حوالہ یہ ہے کہ انہوں نے مجھے دعوت دی اور یہ موقع فراہم کیا کہ آپ تمام احباب کی اللہ کی رضا کے لیے زیارت کا موقع مل گیا. یہ ملاقاتیں اور زیارتیں بڑی کارآمد ہوتی ہیں. ایک حدیث قدسی میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ اللہ فرماتا ہے، حقت محبتی دل متجالسین فیہ، حقت محبتی دل متظاہرین فیہ، کہ جو لوگ میرے لیے مل بیٹھتے ہیں ان لوگوں کے لیے میری محبت فرض ہو جاتی، اور جو لوگ میرے لیے ایک دوسرے کی زیارت کرتے ہیں، ملاقات کرتے ہیں، ان کے لیے بھی میری محبت فرض ہو جاتی. تو یہ موقع انہوں نے فراہم کیا آپ سے ملاقات کا، آپ کے ساتھ بیٹھنے کا. اللہ تعالیٰ یہ بیٹھنا اور یہ ملاقات اسی حدیث کے تناظر میں قبول فرما لے. دوسرا حوالہ یہ ہے کہ یہ مسند بڑی بھاری ہے، اس پر اپنے وقت کے نابغہ اور محقق العصر ہمارے مربی ہمارے مشفق حافظ صلاح الدین یوسف رحمہ اللہ تعالی تشریف فرما ہوا کرتے تھے، اور لگ بھگ 55 سال اس مسند پر بیٹھے اور آپ کی تربیت کی اور دعوت دین کا کام کیا. یہ مسند بہت بھاری ہے اور مجھ جیسا طالب علم یہاں بٹھا دیا گیا، تو بہرحال شکریہ ادا کرنا ضروری ہے. اللہ رب العزت ہمیں بھی اپنے ان بزرگوں کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے. تیسرا حوالہ یہ ہے کہ حافظ عثمان یوسف حافظ اللہ اپنے والد گرامی کے بعد اسی مسند کے وارث بن چکے ہیں، اور یہاں امامت اور خطابت کا فریضہ انجام دے رہے ہیں. انشاءاللہ یہ ان کا عمل اپنے والد گرامی کے لیے صدقہ جاریہ ہوگا، اور میرے لیے یہ بڑی خوشی کی بات ہے اور بہت زیادہ اطمینان بخش کہ انہوں نے اس مسند کو سنبھالا. اللہ تعالیٰ روح القدس کے ذریعے آپ کی تائید فرمائے اور آپ کی زبان کو قوت دے اور آپ کے عمل کو رسوخ دے اور تا دے آپ اس مسند کی وراثت کو سنبھالے رکھیں اور قائم رکھیں. اور بڑی ناقدری ہوگی اگر میں اپنے برادر اپنے دوست حاجی عبدالجبار صاحب کا شکریہ ادا نہ کروں جنہوں نے یہ پروگرام لیا اور مجھ سے مسلسل رابطہ رکھا، اور ان کے اس رابطے کی بنا پر ہی آج یہ ممکن ہوا کہ یہاں ہم مل بیٹھے ہیں. اللہ تعالیٰ قبول فرمائے. بڑی اچھی تلاوت ہم نے سنی، اور اتفاق سے قاری صاحب کا نام بھی عثمان یوسف، اور بہت ہی لطف آیا اور ایک ایمان کو تازگی حاصل ہوئی. اچھی آواز اللہ تعالیٰ کی دین ہے. نبی علیہ السلام کا حکم بھی ہے کہ زین القرآن بأصواتکم،
कि अपनी आवाज़ों के साथ कुरान को सजा दो। तो अल्लाह ताला ने उनको तौफीक दी है बड़ा अच्छा पढ़ने की, और ये मनकबत में शुमार होता है फजीलत में। जैसे नबी अलैहिस्सलाम की हदीस है अबू मूसा अशअरी के बारे में, लक़द रूकू दिया हादा मिज़मार में मज़ामीर आल दाऊद। अबू मूसा अशअरी को अल्लाह ताला ने लहन दाऊदी अता फरमा दी। अबू मूसा अशअरी नबी अलैहिस्सलाम के सहाबी कि जब ये कुरान पढ़ते हैं तो लगता है कि अल्लाह का नबी दाऊद अलैहिस्सलाम पढ़ रहे हैं, इस कदर अल्लाह ने उनकी आवाज़ में रिक़त दी है, इस कदर ज़ीनत बख्शी है। और प्यारे पैगंबर मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बाज़ औक़ात रात को क़ियामुल लैल से फ़ारिग़ होकर घर से बाहर तशरीफ लाते और इनके खैमे के बाहर खड़े होकर उनकी कुरान पढ़ने की आवाज़ सुना करते थे। और वो मूसा अशअरी ने जब ये बात सुनी तो नबी अलैहिस्सलाम से अर्ज़ किया कि लौ अलिमतु लहब्बरतु, अगर मुझे पता होता कि आप बाहर तशरीफ़ फरमाएँ तो मैं और अच्छा पढ़ता, माना इससे भी अच्छा पढ़ सकता था। यकीनन अच्छी आवाज़ अल्लाह ताला की देन है, अल्लाह ताला इनके हिफ्ज में ज़ब्त में इत्खान में बरकतें अता फरमाएँ। जो कुरान पढ़ते हैं अल्लाह ताला उसका फहम अता फरमा दे और उसका दाई बना दे और अमल की तौफीक अता फरमा दे। जो आयात करीमा मैंने इस वक्त आपके सामने पढ़ी सूरतुल आला से, इसमें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फलाह का और कामयाबी का एक प्रोग्राम पेश किया है, तो उसे कबूल करना चाहिए। प्रोग्राम अल्लाह ने दिया है। पहले ये बात समझ लीजिए कि कुरान की इस्तेमाल में फलाह किस चीज़ का नाम है, कामयाबी किस चीज़ का नाम है। हम समझते हैं कि दुनिया की तरक्की ये फलाह है, कोई फैक्ट्री लग जाए, कोई इंडस्ट्री लग जाए, कोई अमरीका का वीज़ा मिल जाए, बैंक बैलेंस जो है वो 10-11 फिगर तक पहुँच जाए, ये फलाह और कामयाबी है। लेकिन कुरान हकीम इसे कामयाबी करार नहीं देता, बल्कि जिस चीज़ को कुरान ने कामयाबी कहा वो है फमन ज़ुहज़िह अनिल नार उदख़िलल जन्नत फ़क़द फ़ाज़। जिस शख्स को जहन्नम से बचा लिया जाए और जन्नत का दाखिला नसीब हो जाए वो कामयाब। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जिस शख्स के बारे में फ़ैसला फरमा ले कि इसे जहन्नम की आग में नहीं जलाना और इसे अपनी बरिश्तों का वारिस बनाना है वो कामयाब। और ख़ास तौर पर अल्लाह के बंदों इस पुरफितन दौर में ज़रूरी है कि हम इस फलाह के रास्ते को तलाश करें और इस पर कायम रहें, वरना ये फितने अपनी लपेट में ले सकते हैं। सही मुस्लिम की एक हदीस में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फितनों का जिक्र किया, फरमाया कि इस उम्मत का जो पहला दौर है वो बेहतरीन दौर है। जुइल आफियतुहा फी अव्वलिहा, इन्ना हाज़िहिल उम्मा जुइल आफियतुहा फी अव्वलिहा। ये मेरी पूरी उम्मत है, इस उम्मत की तमाम तर आफियत जो है और बरतरी और बेहतरी वो पहले दौर में यानी सहाबा के दौर, और जो बाद के दौर होंगे उनकी निशानदेही आपने फरमाई वो इतना आखिरा सयसीब व बला उमूर तुल के रूना है। जो बाद के दौर हैं उनमें फितने होंगे और ऐसे ऐसे काम आप देखेंगे जिनका आप इनकार करेंगे, लोग उनको इबादत समझेंगे और आप अपने इल्म के बिना पर कि ना तो ये कुरान में है ना ये हदीस में है आप उनका इनकार करें, ये फितनों का दौर। और आगे फरमाया कि मन अराद अन युज़ह्ज़ह अनिल नार युदख़िलुल जन्नत फलतअतिही मनियतुहु वहुवा युमिनु बिल्लाह वल यौमिल आखिर। उस वक्त जो शख्स ये चाहे कि उसको जहन्नम से बचा दिया जाए और जन्नत का दाखिला अता फरमा दिया जाए, माना उस दौर में यही फिक्र करनी चाहिए, दुनिया की नहीं बल्कि जहन्नम से रिहाई की, जहन्नम से बचाओ की,
और जन्नत को हासिल करने की, तो वो शख्स क्या करे कि उसकी मौत जब आए तो पूरी अकीदे तौहीद पर आए, अल्लाह ताला के ईमान पर आए और आखिरत पर उसका पूरा यकीन हो, यानी आमाल आखिरत अंजाम देता रहे। इस तरह वो अंजाम देते देते मौत के मुंह में चला जाए तो वो शख्स यकीन है इस सारे में शामिल है। तो इस हदीस में अल्लाह के नबी ने इशारा दिया है कि बिलखसूस जो फितनों का दौर हो तो आपने अपनी सोच का महवर किस चीज़ को करार दे, ईमान बिल्लाह को, आखिरत की कामयाबी को, जहन्नम से बचाव को और जन्नत के दाखिले को हासिल करने को, यह आपकी तमाम तर सोच और फिक्र का महवर होना चाहिए। और यहाँ इसी फलाह का प्रोग्राम है जो अल्लाह रब्बुल इज्जत ने दिया, और सिर्फ तीन उमूर, सिर्फ तीन कवायद, तीन उसूल जिनको आप इख्तियार करके कामयाब हो सकते हैं दुनिया में भी आखिरत में। यहाँ मुतलब कामयाबी का जिक्र, क़द अफलह मन तज़क्का वज़ाकर इस्मा रब्बिही फ़सल्ला, क़द अफलह, ये क़द हर्फ़ तहक़ीक़ है, हर्फ़ तहक़ीक़ ये कलाम में ज़ोर पैदा करता है, कलाम में क़ुव्वत पैदा करता है, यानी यकीनन क़तअन व हतमन कोई शक नहीं इसमें, अफलाह वो शख्स फलाह पा गया और कामयाब हो गया। अफलाह जो है ये माजी का सिला है, हालांकि फलाह क़यामत के दिन मिलेगी। ताबीर ये होती कि वो शख्स फलाह पा जाएगा, लेकिन नहीं, अल्लाह ताला ने माजी का सिला इस्तेमाल किया, इस तरह और इस कलाम में क़ुव्वत पैदा कर दी, जो काम आइंदा होने वाला है पता नहीं हो या ना हो, और जो काम कल हो चुका वो तो यकीनी हो चुका। तो यहाँ माजी का सीगा इस्तेमाल किया, हज़ीर इस कलाम में कुव्वत पैदा कर कि यकीनन वो शख्स फलाह पा चुका है, कामयाब हो चुका है, जिसने इन तीन कवायद को अपना लिया, तीन उसूलों को अपना लिया, मत तज़क्कर बदाकर स्मरती फसल्ला, एक एक जो पाक हो गया, तज़क्का पाक हो गया, जिसका नफ्स, जिसका दिल, जिसका बातिन पाक साफ हो जाए, ये पहला उसूल और पहला ज़ाबित और फायदा फलाह को हासिल करने का कि वो कामयाब हो चुका जिसने अपने आप को पाक कर लिया। और ये बड़ा अहम मसला है, एक मकाम पर लगने ने 11 तस्मे कहे और जवाब कसम क्या है, पद अफलाह मन ज़क्का है, वश्शम्सि वदुहाहा वल्क़मरि इज़ा तलाहा वन्नहारि इज़ा जल्लाहा वल्लैलि इज़ा यग्शाहा, 11 तस्मे, और 11 तस्मे खाकर क्या बात इरशाद फरमाई, पद अफलाह मन ज़क्का है, यकीनन वो शख्स कामयाब हो चुका जिसने इस नफ्स को पाक साफ कर लिया, अपने बातिन को पाक साफ कर लिया, वो कामयाब हो गया। इन इतनी इन्हीं ताकीद के साथ ये बात अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इरशाद फरमाई, तो इसको पाक करना ज़रूरी है, तज़किया। तज़किया क्या चीज़ है, अगर हम लुग़त की किताबें देखें तो तज़किये के दो माने मिलते हैं। तज़किया एक है तत्हीर, और पाक करना, साफ करना, जो भी गंदगी है उसको ज़ाहिर कर देना, और दूसरा है अन्नमा, बढ़ाना, इसका मादा ज़ा का या है, ज़ा का वाव, इसी से लफ्ज़ ज़कात, आप ज़कात अदा करते हैं, इसके दो फायदे हैं, एक आपका माल पाक साफ हो जाता, दूसरा ज़कात देने से माल बढ़ जाता है, ये तयशुदा फायदा। यानी आपने ज़कात दी, माल खर्च किया,
तो अल्लाह आपको उसका बदल ना दे, आप दें अल्लाह ना दे, तो नऊज मिला इसका मायना यह कि आप सही हैं और अल्लाह बखील है। अल्लाह सबसे बड़ा सही, अल्लाह तआला ने फरिश्तों को मुकर्रर किया हो, दुनिया में फैले हुए दुआएं करते हैं, अल्लाहुम्मा आती मुनफिकन खलफा व आती मुमसिकन तलफा, या अल्लाह जो बंदा माल खर्च करता है उसको उसका बदल अता कर, फरिश्तों की दुआ। और जो बंदा माल खर्च नहीं करता उसको उसके माल को तलब कर, वो मुसलसल खसारों में डूबता है, तो कायदा मौजूद, फरिश्ते दुआ करते हैं इस रुए जमीन पर फैले हुए। तो ज़कात के ये दो माने हैं लुगत के एतबार से, तथहीर दूसरा नमाज। तथहीर का माना पाकीज़गी, सफाई सुथराई, और नमाज का माना बढ़ाना बढ़ना बढ़ोतरी। तो तज़किया इन दोनों मानों पर कायम, एक तथहीर पर कद अफलह मन तज़क्का, यानी जिसने जो पाक साफ हुआ, अपने आप को पाक कर लिया, साफ कर लिया हर उस चीज से जो आपके बातिन को मुलव्वस करता है, गंदगी गलासत नजासत और पलीदगी के साथ जो आपके बातिन को स्याह करता है। नबी रसूलुल्लाह की हदीस है, कुल्लमा अज़लम इब्नु आदम नुक़िद फ़ी क़ल्बिही नुक़्ततुन सौदा, जब इंसान गुनाह करता है तो उसके दिल में एक स्याह निशान लगा दिया जाता है, एक स्याह निशान, और वो निशान जो है ना वो गुनाह के बगल है, जितना भारी गुनाह होगा उतना बड़ा और गहरा वो निशान होगा। फिर इंतजार किया जाता है, बंदा तौबा करे, इन ताब वस्तग़फ़र सुग़िरा क़ल्बुहु, अगर तौबा कर ले इस्तिग़फ़ार कर ले तो अल्लाह ताला इतना खुश होता है कि उसके दिल को पहले से ज्यादा शफाफ कर दे, पहले से ज्यादा उसको चमकदार बना दे, उसकी तौबा की बिना और उसके इस्तिग़फ़ार की बिना। इसका माना यह हुआ कि गुनाह करने से जो इंसान का बातिन मजरूह होता है, स्याह होता है, और वो बदनसीब इंसान जो गुनाह पर गुनाह करता है, अल्लामा इब्न क़य्यिम फरमाते हैं कि गुनाह की सबसे बड़ी सज़ा ये है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त एक गुनाह के बाद दूसरे गुनाह में पहुंचा दे, दूसरा गुनाह के अंदर तीसरा गुनाह खोल दिया, तीसरा की अल्लाह ने चौथा गुनाह खोल दिया, यह सबसे भयानक सज़ा है। और अल्लाह ताला अगर तौबा की तौफीक दे दे तो ये उसकी रहमत और मोहब्बत के तकाजों में है। लेकिन गुनाह करके इंसान दूसरा गुनाह करे फिर तीसरा गुनाह करे, ये गुनाह की सबसे भयानक सजा है। और अगर बंदा कसरत से गुनाह करे और उसका दिल आहिस्ता आहिस्ता स्याह होता है तो ये बहुत बड़ी सजा है, समझे कि अल्लाह ने मोहर लगा है, ऐसी मोहर लगा दी कि अल्लाह ताला खुद अब हायर हो गया। वअलम अन्नल्लाह यहूलु बैनल मरअ व क़ल्बिही, एक इंसान की जिंदगी में ऐसा स्टेज आ सकता है कि अल्लाह ताला उसके और उसके दिल के दरमियान हायर हो जाए, ऐसा हायर हो कि उसके दिल में कोई नेकी की तौफीक दाखिल ना होने, नेकी दाखिल ना होने। ऐसे बहुत से बदल से जिनका घर मस्जिद के पड़ोस में है, अजानें सुनते हैं, तकबीरें सुनते हैं, नमाज के लिए नहीं आते, अल्लाह ताला की मोहर लग चुकी, उनको तौफीक ही नहीं मिलती, अल्लाह ताला हायर हो चुके। लो अन्ना नज़्ज़लना इलैहिमुल मलाइका व कल्लमहुमुल मौता व हशरना अलैहिम कुल्ल शैइन कुबुला मा कानू युमिनू इल्ला इंशा अल्लाह, ऐसे लोगों पर आसमान के सारे फरिश्ते आ जाए बल्कि जमीनों के मुर्दे उठ खड़े हो इसे समझाने के लिए, और दुनिया की हर शय को जुबान दे, एक एक पत्ते को, रेत के एक एक जर्रे को, और वो सारे मिलकर इसको समझाए, ये सारे मिलकर भी अल्लाह ताला की मोहर को तोड़ नहीं सकते।
जितना गुना भयानक होगा उतना वो जो स्याह निशान है वो गहरा और फैला हुआ होगा। जरूरी है कि इंसान समझ जाए और गुनाहों के रास्ते को तर्क करके तस्की के प्रोग्राम को अमली जामा पहनाए और तस्की का प्रोग्राम इख्तियार करे, अपने आप को पाक साफ करे, अपने बातिन को पाक साफ करे, गुनाहों से इज्तनाब करे, अपना इंतजाम करता रहे। हासिबू अनफुसकुम क़बल अन तुहासबू, अपना हिसाब खुद लेते रहो, कबर इसके के हिसाब लिए जाओ इन क़यामत के। वज़नूहा क़बल अन तुज़न, अपने आप को खुद तोलते रहो, वज़न करते रहो, कबर इसके के क़यामत के दिन तोले जाओ। मुतजस्सिम दिल अर्ज़ अकबर, और जो सबसे बड़ी पेशी है अल्लाह ताला के सामने उसकी तैयारी करो। तैयारी के बगैर दुनिया से बच जाना, उसकी तैयारी करो। तो ये एहतसाब जरूरी, रोजाना एहतसाब, आज क्या खोया और क्या पाया, रोजाना एहतसाब गुनाहों के ताल्लुक से, मासियतों के ताल्लुक से। जब कोई इंसान गुनाह करता है तो उसका सबसे खतरनाक नतीजा क्या है? सही बुखारी की एक हदीस में एक बार रसूल तशरीफ फरमाते, सहाबा की जमात सामने बैठी, आपने एक सवाल किया कि कोई शख्स अपने घर जाए और अपने घर में किसी अजनबी मर्द को पाए तो क्या करोगे? साद इब्ने उबादा बोल उठे कि मैं जो तलवार की धार है उससे उसके गर्दन पे वार करके उसका सर धड़ से जुदा कर। फरमाया कि उन्दुरु इला गैरत साद, जरा साद की गैरत देखो, साद की गैरत देखो कि जो शख्स इसकी गैरत को ललकारता है वो उसको कत्ल करने को तैयार है। और फिर आपने क्या बात फरमाई? वल्लाही अना अग़यरु मिन साद, वल्लाहु अग़यरु मिन्नी, मैं साद से बड़ा बागैरत हूं और अल्लाह मुझसे बड़ा बागैरत। इन गैरत की सिफत जैसे इंसानों में है, अल्लाह ताला भी सिफत गैरत से मुतसिफ है। ये हमारा अकीदा, ये सिफत हक है, साबित है नबी अलैहिस्सलाम के फरमान से, ये सिफत हक है। लेकिन अल्लाह ताला की गैरत मखलूक की गैरत के मुशाबे नहीं है, नहीं सके मिसले ही नहीं, उस जैसी कोई चीज नहीं, वो मखलूकात की तशबीह से पाक है। मखलूक की गैरत कैसी? जैसे मखलूक के लाए। अल्लाह ताला की गैरत कैसी? जैसे अल्लाह के लाए। मगर उसकी चूंकि तमाम सिफात को कमाल हासिल, लिहाजा ये सिफत भी बाकमाल अल्लाह ताला के अंदर मौजूद। आयश हदीस में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह ताला की गैरत का एक मज़हर जिक्र किया, बग़ैरतुल्लाह तआला अन यअती अल-अब्द मा हर्रम अलैहि रब्बुहु। अल्लाह को गैरत कब आती है? जब बंदा किसी हराम काम का इंतकाब करे। अल्लाह ताला ने जो काम हराम कर दिया उसका इंतकाब करे तो अल्लाह ताला की गैरत को दलकार, अल्लाह ताला की गैरत को चैलेंज कर। तो देखिए मासियत और गुनाह, अपना एहतसाब कीजिए, अल्लाह ताला तौफीक दे। अगर बार बार ये गुनाह करोगे तो बार बार अल्लाह की गैरत को दलकार है। किस कदर अल्लाह ताला का गज़ब और गुस्सा खरीद रहे हो, मोल ले रहे हो। लिहाजा जो तज़किया का प्रोग्राम अल्लाह ने दिया अपने आप को पाक साफ करने का, इंतहाई जरूरी और हतमी प्रोग्राम है।
उखरवी कामयाबी को हासिल करने के लिए। नबी अस्सलाम की एक हदीस है, कुल उम्मती मुआफ़न इल्ला मुजाहिरून, मेरी पूरी उम्मत माफी की मुस्तहिक, बख्शिश के काबिल, मगर वो लोग नहीं जो मुजाहिरीन हैं। मुजाहिरीन, इसकी दो तफसीरें, एक खुलेआम गुनाह करने वाले जिनको शर्म नहीं हया नहीं, और दूसरा मायना यह है कि गुनाह तो छुप कर किया है मगर गुनाह करने के बाद अलग अल्लाह पर्दा डाल चुके हैं और वो खुद ही अल्लाह के पर्दे को फाश करते हैं, लोगों को बताते हैं, दोस्तों में बैठकर ढींगे मारते हैं, राज हमने ये कारनामा अंजाम दिया, कि ये बंदा बख्शिश के काबिल है। तुम्हारा गुनाह अगर ऐलान और जहारत किया जाए कि छुप कर गुनाह किया लेकिन लोगों को बता रहे हैं, अल्लाह के राज को और उसके पर्दे को इफ़्शा कर रहे हैं, तो ये बंदा बख्शिश का मुस्तहिक नहीं है। और गुनाह अगर सिर्री है तो वो भी बड़ा तबाहकुन। नबी रसूल की हदीस है कि इन्ना उनास मिन उम्मति यातून यौम अल-क़ियामा बिअमाल कअम्साल जिबाल तिहान, मेरी उम्मत के कुछ लोग क़ियामत के दिन नेकियां लाएंगे जिनका हजम तिहामा पहाड़ों जैसा हो। ये तिहामा एक पहाड़ी सिलसिला, आप मरी चले जाए वहाँ एक पहाड़ी सिलसिला, एक पहाड़ में दूसरा फिर तीसरा फिर चौथा, ताहद देने का पहाड़ ही पहाड़, चोटियाँ आपको नजर आए। इस तरह मेरी उम्मत के कुछ लोग क़यामत के लिए नेकियां लाएंगे और वो नेकियां पहाड़ों की तरह खड़ी होंगी, पहाड़ों की चोटियों की तरह, इंतहाई ज़मीन, बड़ा उनका हजम, लेकिन मंसूरा अल्लाह उन तमाम नेकियों को जर्रे बना के पके दे, सब जाए बजा में खेश वो खुश थे कि हमारे पास नेकियां मौजूद हैं, मगर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उन तमाम नेकियों को उड़ा देगा बखेर देगा। जो आमिलतुन नासिबा तस्ला नारन हामी, बहुत से लोग क़यामत के दिन आएंगे, दुनिया में अमल करने वाले अमल कर करके थक जाने वाले, लेकिन जहन्नम की आग का लुकमा बन जाए। बहुत से लोग ऐसे हैं अल्लाह ताला की तरफ से ऐसा फैसला सादर होगा जो उनकी तवक्को के खिलाफ होगा, वो तो देख रहे होंगे कि हमारे सामने आमाल के ढेर लगे, हमारी नेकियां तो पहाड़ों के बराबर, खुश हो रहे होंगे, लेकिन अल्लाह ताला की तरफ से अचानक ऐसा फैसला सादिर होगा जो उनकी तवक्को के खिलाफ होगा। सहाबा ने पूछा ये कौन लोग हैं, हमें बताइए, तो रसूलुल्लाह ने फरमाया ये लोग तुम्हारी बोली बोलने वाले, तुम्हारे भाई बहन, तुम जैसे लोग होंगे, लेकिन उनमें एक बात यह होगी, एक खराबी यह होगी कि कानो इला खरोब बहार मिल्ला इंतहा हुआ, कि जब ये अकेले होते कोई देखने वाला ना होता तो अल्लाह ताला की हदों को चुन चुन कर पामाल करते, तन्हाई में गुनाह करते, लोगों के सामने पारसा बन जाते, मुत्तकी बन जाते, जैसे इनसे बड़ा कोई मुत्तकी नहीं। वो जब तन्हाई में जाते तो गुनाह करते, इसका क्या मान बखौल इब्न क़य्यिम रहमहुल्लाह के या मन जअतल्लाह अहबदन नाज़िरीन, है इंसान तुझे कोई हया नहीं, लोगों को दिखाने की अच्छा रूप है, लोगों के सामने पारस है, और जब लोग देख नहीं रहे सिर्फ अल्लाह देख रहा है तो इतना घटिया हूं, गुनाहों पर गुनाह करते, अल्लाह की हदों को पामाल करते,
इसका मायना यह हुआ कि तमाम देखने वालों में तुमने सबसे हल्का अल्लाह को बना लिया। बाप देखते हैं तो अपने आप को मुतकी बनाकर पेश करते, बाहर दोस्त बाप देखते हैं तो एक पारसाई का रूप है, ये लोगों को दिखाने के। और जब तन्हा हुए, देखने वाला कोई नहीं, सिर्फ अल्लाह देख रहा, तो तुम चुन चुन कर गुनाह करते। माना सारे देखने वालों ने तुमने नऊज मिलना सबसे हल्का और घटिया अल्लाह को बना दिया। सोचिए और गौर करें इन मासीयतों की खतूरत। उखरवी कामयाबी के लिए जरूरी है इन सारी खलासतों से पाक साथ है। कद अफलह मन तज़क्का, जो बंदा यहां से पाक साफ हो गया, उसने फलाह के कामयाबी के एक मरकजी उसूल को अपना लिया, मरकजी असूल को अपना लिया, एक मरकजी कायदे को अपना लिया। फिर कुछ आमाल ऐसे जिनका ताल्लुक दिल से, वो गुनाह उनको हल्का ना लीजिए, बल्कि वो ज्यादा भारी गुनाह है, उनसे पाक साफ होना जरूरी। जो कयामत के मुश्किल तरीन मराहिल है, मेरे इल्म या मेरे ख्याल के मुताबिक कयामत का सबसे मुश्किल मरहला अल्लाह ताला ने दो मकाम पर जिक्र किया। एक सूरह तारिक, यौम तुबल सराइर, यौम तुबल सराइर, और दूसरा सूरतुल आदियात। सूरतुल आदियात, افلا يعلم اذا بعثر ما في القبور وحصل ما في الصدور। बड़ी मुश्किल घड़ी हो, यौम तुबल सराइर, कयामत के दिन सराइर को खोला जाएगा। तुबला को माना तुक्षफ, और सराइर सरीरा की जमा, जो दिलों के भेद, दिलों में आपने क्या क्या छुपा रखा था वो खोला जाएगा। अब देखिए पहाड़ जैसे अमल कैसे बर्बाद हो रहे। नमाजी था, हाजी था, रोजेदार था, ज़कातें देता था, सखी था, मगर दिल में रियाकारी की नीयत। जब वो भेद खोले जाएंगे पता चलेगा कि अमल तो बहुत किए मगर रियाकार, सारे अमल बर्बाद। ये सबसे मुश्किल घड़ी, एक बंदा बज़ाहिर नेकोकार मगर दिल में बड़े भयानक जराएं, उसके बदगुमानियां, हसद, कीना और बोझ, इनको मामूली मत लीजिए। वमिन शर्र हासिद इज़ा हसद, हासिद के शर से अल्लाह ताला ने पनाह पकड़ने की तलकीन फरमाई, बकायदा दुआ का हिस्सा ये तअव्वुज़ है। हासिद खतरनाक इंसान, ये मत समझो कि ये एक दिल का मर्ज है अंदर छुपा हुआ है, बड़ा भयानक मर्ज है। ठीक है, हाबील और काबील दो भाई थे, और काबील ने हाबील को कत्ल कर दिया। उसको सजा क्या मिली? सजा ये मिली कि अब क़यामत जो भी कत्ल होगा उस कत्ल का बवाल भी उसके सर पे। भाई का कातिल तो था ही, अब क़यामत के दिन जो भी कत्ल होगा दुनिया में किसी कोने में, जो गुनाह उस कातिल को मिलेगा वही गुनाह काबिल को मिलेगा। हसद का वादा था, और हसद भी भाई के साथ, ये सबसे खतरनाक हसद। अल्लाह ताला ने जो भाई का रिश्ता बनाया वो बड़ा मजबूत रिश्ता है, इनके दरमियान हसद और अदावत की कोई गुंजाइश ही नहीं। क्यों? क्योंकि दोनों एक ही पेट में तैयार हो गए, एक ही रहम में दोनों तैयार हो गए और दुनिया में आए। इससे मजबूत कोई रिश्ता हो सकता है? तो अगर भाई भाई के खिलाफ कीना रखे, भाई भाई पर हसद करे, तो ये हाबील और काबील के किस्से में ये हसद, और वो भी भाई के साथ,
उसकी भयानक सजा कि तुमने कत्ल कर दिया। कत्ल बहुत लोग करने वाले, बड़े बड़े कातिल मौजूद हैं, लेकिन इसे ये सजा मिली कि अब दुनिया में जो भी कत्ल होगा, जो भी इंसान कत्ल होगा, उसका गुनाह काबिल हो मिलेगा। तो जो दिल की अमराज है, कीना है, हसद है, बुग़्ज़ है, रियाकारी है, किबर है, तकब्बुर, दूसरों को हकीर जानना, ये दिल की अमराज है, इनको मामूली मत लो। बल्कि जो अमराज कल्ब है वो ज़ाहिरी अमराज से ज्यादा खतरनाक है, जिसकी मिसाल आपकी बीमारी है। एक ज़ाहिरी बीमारी आपको बुखार हो गया, सर दर्द है, और एक दिल का अटैक है। कौन सा मर्ज खतरनाक है, दिल का अटैक या ये सर दर्द खतरनाक? यहां तो बंदों की मौत वाकई हो जाती। इस तरह एक ज़ाहिरी गुनाह है और एक तरफ दिल के गुनाह है, अमराज कल्ब है। देखिए नबी अकरम के हदीस है, लन यदखुल जन्नत मन काना बिकल्बिही मिथ़्क़ाल हुब्बत खर्दलिन मिन तुर्बतिही। जिस शख्स के दिल में एक राई के दाने के बराबर तकब्बुर हो गया, वो जन्नत में दाखिल हो ही नहीं सके। कितना तकब्बुर, एक राई के दाने के बराबर। खा दुनिया में वो सर झुका के बैठने वाला हो, परसाई का रूप धारण ले, नवाजी हो, हाजी हो, लेकिन दिल में किबर है कितना, एक राई के दाने के बराबर, जन्नत में दाखिल नहीं हो सके। एक हदीस में वो तो जन्नत की खुशबू नहीं पा सकेगा, हालांकि जन्नत की खुशबू 70 साल की दूरी से महसूस होगी, इसे महसूस नहीं होगी। क्यों? इसके दिल में तकब्बुर, एक राय के दाने। सहाबा ने हदीस सुनी, उस सन्नाटे में आ गए। एक समझे कोहराम मच गया कि तकब्बुर तो कुछ ना कुछ होता ही है, और आपने फरमा दिया एक राय के दाने के बराबर, जन्नत की खुशबू तक नहीं मिलेगी। तो नबी इस्लाम से अपना इश्काल पेश किया कि अल्मरु युहिब्बु अन यकूना सौबु हसनन वनाहु हसनन, हर शख्स की चाहत और ख्वाहिश होती है उसके कपड़े अच्छे हो, उसके जूते अच्छे हो। जब अच्छे कपड़े पहने का, अच्छा लिबास पहने का, अच्छे जूते पहने का, तो कुछ ना कुछ बड़ाई का एहसास तो होता ही कि मेरे कपड़े फुलां से अच्छे हैं, मेरे जूते फुलां से अच्छे हैं, तो बड़ाई का एहसास तो हो गया। और ये हर शख्स के अंदर फितरत मौजूद, तो जन्नत में कौन जाएगा? रसूलुल्लाह ने कहा ये तकब्बुर नहीं, ये जमाल है, खूबसूरती, ये तहदीस है, नेमत है। अल्लाह ने नेमत दी, अच्छे कपड़े पहनो, अच्छा लिबास जेब तन करो, अच्छे जूते पहनो, ये तहदीस है, नेमत। वअल्लाह बिनेमत रब्बिका फहद्दिथ इन्नल्लाह जमील युहिब्बुल जमाल, अल्लाह खुद जमील है और वो जमाल को, खूबसूरती को पसंद करते हैं। ये तकब्बुर नहीं। हाँ, तकब्बुर दो चीजों का नाम, अलकिबु बतरुल हक वहमतुन्नास, अलकिबु बतरुल हक वहमतुन्नास। तकब्बुर ये है, हक वाजे हो जाए और उसको कबूल ना करे, हक समझते ये हक है और कबूल नहीं करते, ये किबर। ये कैफियत अगर एक राय के दाने के बराबर है, जन्नत का दाखिला नहीं मिले। मैं दोबारा सोचता हूँ, वो लोग जो असहाब मदाहिर हैं और मुतासिब हैं, जिनके सामने कुरान वाजे, हदीस वाजे, लेकिन कबूल नहीं करते कि ये हमारे इमाम का कौल नहीं, ये हमारे पीर और मुर्शिद की तालीम नहीं। और ये एक तासब और ये जमूर उनकी जिंदगी में हर मरहले पर मौजूद, जबकि अल्लाह के नबी फरमा रहे हैं कि अगर एक राई के दाने के बराबर ये कैफियत है कि हक वादे हो गया मगर कबूल नहीं कर रहा, ये तकब्बुर। ये कैफियत अगर एक राई के दाने के बराबर है तो जन्नत का दाखिला नहीं है। दूसरा वहमतुन्नास, अपने आप को बरतर समझे, लोगों को धुतकारे, लोगों को हकीर जाने। नबी रसूल की हदीस सही बुखारी में
कि ला यहतरम, मुसलमान मुसलमान को हकीर नहीं समझता। हकीर समझने का माना तकब्बुर, तकब्बुर फलां को हकीर जान बेहसरम। एक बंदे के शर के लिए यही काफी है कि वो ऐसा तकब्बुर का शिकार है कि अपने किसी भाई को हकीर जान, इतना ही काफी। माना और कोई गुनाह ना हो, देखिए ही देखिए कोई गुनाह नहीं, मगर ये एक कैफियत मौजूद है कि अपने किबर का शिकार है और अपने किसी भाई को हकीर जानता है, उसको धुतकारता है। फरमाया कि उसके शर के लिए, उसके बुरा होने के लिए, खतरनाक होने के लिए ये एक ही गुनाह करता। अच्छा, वो नमाजी हो, हाजी हो, कुछ भी करे, कोई गुनाह नहीं करता, किसी गुनाह का इंतकाम नहीं करता, एक ही गुनाह उसके शर के लिए काफी। तो इन नसूस को आप जमा करके सोचें कि तज़किया किस कदर जरूरी, तज़किया किस कदर जरूरी। अफला यअलम इज़ा बुअ्थिरा मा फिल क़ुबूर बुअ्थिरा मा फिस सुदूर। इंसान को मालूम नहीं इन्हें कब्रों से उठाया जाएगा और फिर जो सीनों के अंदर छुपा हुआ है उसको निकाला जाए, उसको खोला जाएगा। एक बंदा बज़ाहिर हाजी नमाजी अल्लाह के सामने पेश है, मगर जब सीने के राज खोले, अंदर किबर भरा हुआ है, हसद भरा हुआ है, अंदर जो है वो अपने भाई से एक फ्रॉड की नीयत भरी हुई है, रियाकारी भरी हुई है, तो फिर वो नेकियां कहां की? जबाल तहामा के बराबर नेकियां लाएंगे? अल्लाह ताला जर्रे बनाकर बखेर दे, कोई फायदा नहीं। तो तज़किया नफ्स, इन गलासतों से अपने आप को पाक साफ करना उखरवी कामयाबी के लिए जरूरी है। और ये पहला असल जो अल्लाह पाक ने यहाँ जिक्र फरमाया, कद अफलह मन तज़क्का, जो बंदा यहां से पाक साफ हो गया। हुसूल तज़किया के लिए उलमा से राबता, क्योंकि तज़किया का असल किरदार मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किताब और हिकमा यज़क्की है। तज़किये की असास जो है वो कुरान हदीस, कुरान की आयतें अहदीस मुबारक जब ये दिल में दाखिल होंगी तो इससे तज़किया हासिल होगा, ये अमराज छट जाएंगे। अल्लाह के प्यारे पैगंबर की एक दुआ मुसनद अहमद की हदीस में, अल्लाह मैंने असल को बिल्कुल इसमें हुआ लगा समय तो भी नफ सका वो अंदर तो भी किताब है और अल्लाह तो वह है तो खल थे अब इस तरह तो भी फिर मिल गए बहन तक अंतर जाकर कुरान अरबी या कल भी व दूर असदरी व जला खुद नहीं बदहा बहन नहीं बदल। अल्लाह तला को उसके नामों का वास्ता दिया जाए, या अल्लाह तुझे तेरे सारे नामों का वास्ता, जो नाम किताबुल्लाह में सुन्नत रसूलुल्लाह में सबका वास्ता, जो नाम तूने किसी अपने खास बंदे को सिखा दिए उनका वास्ता, और जो नाम अब तक तेरे खजाना गैब में उनका वास्ता, इतने वास्ते देकर क्या तलब किया जा रहा है? अंतजल कुरान रवि अखर भी कि तू कुरान को मेरे दिल के लिए मौसम बहार की बारिश बना, ये कुरान मेरे दिल से टकराए तो ऐसे टकराए जैसे मौसम बहार की बारिश बरसती है तो जमीन शादाब हो जाती, जमीन मुअत्तर हो जाती, लहला उठती है। इस तरह कुरान पाक को तो मेरे लिए मौसम बहार की बारिश बना दे, वह नूर और सदरी और मेरे सीने का नूर बना दे, सीने का नूर बना दे। इन कुरान में यह किरदार किताब और सुन्नत में कि वो मौसम बहार की बारिश है और वो नूर है जो आपके दिल को जला बख्शेगा। और ये तज़किये की असास है जिसके लिए जरूरी है कि उलमा से रब्ता हो, किताब और सुन्नत से एक ताल्लुक हो बड़ा कवी किस्म का, और फिर ये जवाहिर आप समेटें, और ये चीज़ें जो हैं ये इंसान के बातिन को संवारने का बायस बनती। तो तस्वीर की जरूरी है इस प्रोग्राम में दाखिल हो जाए, दाखिल हो जाए। अगर साबिका जिंदगी में गुनाह हो चुके तो यहाँ हमारी शरीयत मुतहर्रम है, और गुनाहों से पाक साफ होना बहुत ही आसान, कोई मुश्किल नहीं। अल्लाह वो ज़ात रहीम बल्कि अरहमुर्राहिमीन, जिसका प्यार माओ के प्यार से ज्यादा है, वो अगर बंदा अल्लाह ताला से सुलह करना चाहे, दोस्ती करना चाहे,
تو چند لمحات میں ہی اللہ تعالیٰ راضی ہو جاتا, مان جاتا, کوئی مشکل نہیں. بندہ استغفار کر لے, توبہ کر لے, اس کا ظاہر و باطن مجلا ہو جائے گا. یہاں سے آغاز کر دو. علامہ ابن قیم رحمۃ اللہ اپنے شیخ سے پوچھا, شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمۃ اللہ سے, کہ کون سا ذکر زیادہ فضیلت والا ہے, استغفار یا تسبیح و تحمید؟ یہ ایک استغفر اللہ کہنا اور ایک سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر, کون سا ذکر زیادہ افضل؟ شیخ الاسلام نے فرمایا, مجھے میرے سوال کا جواب دو, اگر آپ کے کپڑے میلے کچیلے ہوں تو کپڑوں پر کیا لگاؤ گے, صابن یا خوشبو؟ کہا کہ صابن لگائیں گے, دھوئیں گے, میل کچیل دور کریں گے, اور جب کپڑے اجڑے ہو جائیں گے تو پھر خوشبو کا استعمال کریں گے. فرمایا کہ یہی تمہارے سوال کا جواب ہے, اگر انسان کا باطن میلا کچیلا ہے, گناہوں سے آلودہ ہے, تو ابھی اس کو خوشبو کی حاجت نہیں بلکہ صابن کی حاجت ہے. اور یہ استغفار جو ہے یہ منزلہ صابن دھونے والا, پاک صاف کرنے والا, توبہ اور استغفار. تو پہلے استغفار کرو, صابن استعمال کر کے اپنے آپ کو دھو ڈالو, پاک صاف کرنے کی ضرورت. محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اکرم الخلائق اور سید ولد آدم, جو آپ کی نماز کی استفتاح کی دعائیں, ان میں سے ایک دعا پر غور کرو, اللہم باعد بینی و بین خطایا کما باعدت بین المشرق والمغرب, اللہم نقنی من الخطایا کما ینقی الثوب الابیض من الدنس, اللہم اغسلنی من الخطایا بالماء والثلج والبرد. یا اللہ میرے اور میرے گناہوں کے درمیان اتنا فاصلہ پیدا کر دے جتنا فاصلہ مشرق اور مغرب کے درمیان. یا اللہ مجھے گناہوں سے صاف کر دے, کما ینقی الثوب الابیض من الدنس, جیسے سفید کپڑا میل کو جیل سے صاف کیا جاتا ہے, دھو کر صابن کے استعمال سے اس کو بالکل اجلا بنا لیا جاتا ہے, اس طرح مجھے گناہوں سے پاک صاف کر. اور اے اللہ, اللہ بخشل نہیں نظر ہوتا ہے, مجھے گناہوں سے دھو ڈال, گناہوں سے دھو دے مجھے, بالماء والثلج والبرد, بارش کے پانی سے اور بارش اور آسمان سے گرنے والی برف سے اور اولوں سے, اولوں کے پانی سے, برف کے پانی سے اور بارش کے پانی سے مجھے دھو ڈال, مجھے اجلا کر دے, گناہوں سے پاک صاف کر دے. کتنا ہی بڑا اللہ کے نبی کے کون سے گناہ ہے, لیکن دعا دیکھیے, اللہ تعالیٰ کے خوف کا اظہار ہو رہا ہے. تو ہمیں کس قدر اس دعا کی حاجت, کس قدر. تو اگر اس پروگرام میں داخل ہونا ہے تو تزکیے سے آغاز, اور تزکیے کے لیے اپنی سابقہ روش پر نظر ثانی کرو. اگر گناہوں کا تلفظ ہے اور جتنا گناہ بڑا ہوگا اتنی یہ غلاظت زیادہ ہوگی, تو اس سے توبہ, توبہ تو نسو ضروری. اللہ تعالیٰ کے سامنے گڑگڑاتے ہوئے, روتے ہوئے سچی توبہ کرو. اللہ تعالیٰ بڑا غفور الرحیم ہے, اور وہ سو سال کے گناہ ایک بار کی توبہ سے معاف کر دے, ایک بار کی توبہ سے. یبن آدم لو بلغ ذنوبک انار السماء ثم استغفرتنی لاغفرن لک الا ما کان منک ولا ابالی, آدم کے بیٹے تیرے گناہ اگر اتنے بڑھ گئے کہ وہ آسمان کے کناروں کو چھونے لگے, زمین سے آسمان تک پہنچے, ثم استغفرتنی, پھر تو مجھ سے ایک دفعہ استغفار کر, یا اللہ میری یہ سارے گناہ بخش دے, میں تیرے دل میں جھانکوں گا. کہ یہ استغفار دل سے کر رہا ہے یا بس ظاہری الفاظ؟ اگر دل سے کر رہا ہے, دل سے کرنے کا معنی ہے گناہ کو چھوڑنا, چھوڑنے کا عزم کرنا, آئندہ نہ کرنے کا عزم کرنا, اور گناہ کی ندامت دل کے اندر پشیمانی ہو. جس ذات نے توبہ قبول کر لی وہ ذات دلوں کے بھید کو جانتے. چنانچہ اگر تم اس ان قواعد کے ساتھ توبہ کرو گے, سارے گناہ بخش دو ایک ہی بار کے استغفار سے, اور مجھے کوئی پرواہ نہیں, تیرے گناہ جیسے مرضی ہو, میرے سامنے کوئی چیز بڑی نہیں, ایک ہی بار کے استغفار سے سارے گناہ بخش دو. بڑا آسان معاملہ, یہ دین, یہ دین توبہ.
अल्लाह के नबी का फरमान भी है अल्लाह नबी तौबा, मैं तौबा का नबी, इस दीन में तौबा के बेशुमार रास्ते, बेशुमार रास्ते हैं, बेशुमार प्रोग्राम मौजूद हैं, उनको अपनाओ और तौबा और इस्तिगफार करके इस मनहज तज़किया में दाखिल हो जाओ। फिर दूसरा मरहला जो है वो नमाज है, वो नमाज है। नमाज का माना अब अपने इस दिल को जो पाक किया, साफ किया गुनाहों से, गुनाहों के तलफ़ से, इन कालकों और स्याहकारियों से, अब इसको नूर से भरो। वो नूर अमल का नूर है, अकीदे का नूर है, ताल्लुक बिल्लाह का नूर है। अब अमल अमल सालेह करो, अमल सालेह जो है वो नूर है, और यकीनन ये नूर ये नमा है, दिल का नमा जो तज़किए की असास। क़यामत के दिन जब पुले सिरात से गुजरने का मरहला होगा, नबी अलैहिस्सलाम की हदीस है, यमुर्रु नासु अला क़द्र नूरे, कि लोग इस पुल से गुजरेंगे अपने नूर के बख़द, अपने नूर के बख़द। जो लोग बिजली की तरह इस पुल को अबूर कर जाएंगे, अल्लाह मुझे और आपको उनमें शामिल फरमा दे, उनका नूर चारों तरफ फैला हुआ, चारों तरफ फैला हुआ, पलक झपकने की तरह पुल को अबूर कर जाएंगे। और कुछ लोग गिरेंगे, फिर उठेंगे, संभलेंगे, कितना अरसा बीत जाए, कितनी मुद्दत गुजर जाए इस पुल को अबूर करते करते। बड़ा तवील ये पुल है, जहन्नम के जो पुश्त पर ये कायम है, और जहन्नम कितनी बड़ी, कितनी बड़ी जहन्नम, कितना लंबा रास्ता है। तो यह रास वाला कदर नूर है, लोग गुजरेंगे अपने नूर के वक्त। नबी रसूलुल्लाह की हदीस है, बाज़ लोग ऐसे भी होंगे जिनका नूर उनके पाँव के अंगूठे में एक नुक्ते की मानिंद होगा, बस ये उनका नूर। उस नूर की मदद से वो कितना अरसा लगाएंगे इस पुल को अबूर करने का। अब ये नूर क्या है, हदीस को तो अपनी वजाहत कर दी, अपनी शरह कर दी। एक हदीस में इरशाद है, यमुर्रु नासु अला क़द्र आमाले, कि लोग इस पुल से गुजरेंगे अपने आमाल के बाद, यानी जितने अमल होंगे उतना नूर होगा, जितना नूर होगा उतनी जल्दी इस पुल को अबूर करेंगे। इस ये नूर की तफसीर नूर अमल से आएगा। इसलिए सही मुस्लिम की एक हदीस में नबी रसूलुल्लाह के इरशाद करामी, मन अबसा भी अमल हो लम यसरे भी नसर। आज जिसकी अमल की सवारी कमजोर है, अमल में सुस्त है, क़यामत के दिन कोई चीज उसको तेज नहीं चला सकी। यहां तो तेजी चाहिए ना, पूरे सिरा तेजी चाहिए, तो आज अमल करो। और ये अमल जो है ये तज़किए की दूसरी असास, ये नमाज। पहले तज़हीर थी, पाक साफ होना कुफर से, शिर्क से, गुनाहों से, ज़ाहिरी गुनाहों से, दिल के गुनाहों से, निफाक से, रियाकारी से, हसद और बुग़्ज़ और कीने से, बेशुमार दिल के अमराज़ उनसे पाक साफ होना। और पाक साफ होने के बाद फिर नमाज का मरहला, अब इस नूर से इस दिल को मुनव्वर करो, तारीखियाँ छट जाएं, अंधेरे दूर हो जाएं, और दिल नूर से भर जाए। जो अमल की बरकत से, जितना अमल ज़्यादा होगा तेज़ी के साथ होगा, उसी कदर ये नूर बढ़ता जाएगा। और ये नूर ही दरहकीकत एक इंसान की रूहानी ग़िज़ा है। क़ुरान अज़ीम ने इंसान के नफ्स की तीन किस्में जिक्र की, तीन किस्में, नफ्स लवामा और नफ्स अम्मारा और नफ्स मुतमईना। इस नफ्स को नफ्स मुतमईना बना। नफ्स अम्मारा वो है जो इंसान को गुनाहों पर आमादा करता है, बड़ा ही शैतान नफ्स है, इतना शैतान नफ्स है कि जो असल शैतान इबलीस है वो ऐसे इंसान को अपना गुरु बना लेता है कि तू मेरा गुरु, मैं तेरा चेला। यानी तेरे गुनाह इस हद तक पहुंच चुके कि मेरे जहन की वहां तक रसाई नहीं, तूने मेरे कान गुजर दी, तो तू मेरा गुरु और मैं तेरा चेला। असल शैतान, शैतान तो इंस शर्म शयातीन है, जो इंसानी शयातीन है वो जिन्नी शयातीन से ज्यादा खतरनाक। नफ्स अम्मारा हर वक्त उसका जो नफ्स है उसको गुनाहों पर आमादा करता है, गुनाहों का शौक है, गुनाहों की रहमत है और नेकी की सोच ही नहीं है। ऐसे बेशुमार लोग मौजूद। और नफ्स लवामा
जो मलामत करने वाले उसको गुनाह हो जाए, बंदे को मलामत करना कि शर्म करो, हया करो, और उसको नेकी की तरफ दावत देता है, गुनाह छोड़ने की दावत देता है। नफ्स लवामा में खैर और बरकत, तभी अल्लाह ताला ने नफ्स लवामा की कसम खाई। और तीसरा नफ्स मुतमईना, इसे नफ्स मुतमईना बना, ऐसी तरबियत करो, ऐसी तदहीर हो, और तदहीर के बाद ऐसा नमा हो आमाल सालेह का कि नफ्स मुतमईना बने। नफ्स मुतमईना क्या है? जैसे आप अपने जाहिर को ले लें, आपको भूख लगी हो तो करार कब मिलेगा जब खाना खाएं, प्यास लगी हो आप बेकरार, करार कब मिलेगा जब पानी पी, तो खाना खाकर पानी पीकर आप मुतमईन हो। इसी तरह जो इंसान का नफ्स है ये भी भूखा और प्यासा होता है, अल्लाह का जिक्र ना हो, गुनाह हो, मासीयतें हो, तो बेकरारी ही बेकरार। तो इसको करार बख्शो, इसको करार दो गुनाहों को छोड़कर, और अमाल सालेह इख्तियार करके ऐसा करार दो कि नफ्स नफ्स मुतमईना बन जाए। फिर बशारते हैं या ये तो नफ्स मुतमईना इरजा रब्बे के राजिया तो कर दी, लौटा आपने रब की तरफ इस तरह कि तू उससे राजी वो तुझसे राजी, फद खुलीफी इबादी मेरे नेक बंदों में दाखिल हो जाए, फद खुली जन्नत ही और इस काफले के हमारा जन्नत में दाखिल हो। नफ्स मुतमईना जिसको आपने रूहानी गिज़ा दी, अल्लाह के जिक्र की गिज़ा, आमाल सालेह की गिज़ा कि नफ्स नफ्स मुतमईना बन गया, तो कद अफलह मन ज़क्काहा। इस पहले कायदे को इख्तियार करो बड़ी खुली निगाहों के साथ, अपने जाहिर और बातिन को टटोलो, जाहिरी गुनाह कौन से करते हैं, बातिनी खबासतें कौन कौन सी छुपी हुई हैं, उन तमाम को धो डालो तौबा और इस्तिगफार और किताब और सुन्नत के नूर की बरकत से, और फिर आमाल सालेह ताकि वह नमाज़ का मरहला हो और फिर वो चीज़ आपकी कामयाबी का बायस बन सके। और जो दूसरा असल है वो वज़ाकर अस्मा रब्बी, अपने रब के नाम का जिक्र करो कसरत जिक्र। ये एक ऐसा मसला है जो हमारी जिंदगियों से रुख्सत हो चुके, जिक्र की बड़ी कमी, अल्लाह का जिक्र करो बड़ी कसरत के साथ, उज़्कुरुल्लाह ज़िक्रन कसीरा फसब्बिहू बुकरतन वअसीला, अल्लाह का जिक्र कसीर करो जिक्र कसीर। अमल में अमल कसीर नहीं कहा गया, अमल साले कहा गया नेक अमल करो, लेकिन जिक्र में जिक्र कसीर का जुमला है कि जिक्र कसीर बेतहाशा जिक्र जिसकी अमली तफसीर अल्लाह के पैगंबर की हयात तैयब और आपकी सीरत मुबारक ला यज़ाल लिसान रब मिन ज़िक्रिल्लाह, कि आपकी जुबान हमेशा अल्लाह के जिक्र से तर रहती थी। बल्कि एक हदीस में आपसे सवाल हुआ कि सबसे अफजल इंसान कौन है, तो रसूलुल्लाह ने फरमाया सबसे अफजल इंसान वो है जिसकी जुबान अल्लाह के जिक्र से तर रहती है, जिसकी मौत इस तरह आए कि उसकी जुबान में अल्लाह का जिक्र जारी है। और यकीन जब इंसान जिक्र का आदी हो तो अल्लाह उसको ऐसी ही मौत की तौफीक देगा कि आखिरी वक्त जब आएगा तो उसकी जुबान पर अल्लाह का जिक्र जारी होगा, और ये जिक्र उसकी कामयाबी और उसकी फलाह पर बनता जो, क्योंकि हदीस में ये बात वाज़े है कि जो बंदा जो नेकी करते करते मरेगा क़यामत तक उसी नेकी में शुमार होगा, और जब क़यामत के दिन उठेगा तो वो नेकी करते करते उठेगा, नेकी करते करते। यकीनन अल्लाह ताला ये वक्त इंसान की जिंदगी पर लाता है। देखिए उस्मान ख़दीर रज़ियल्लाहु अन्हु, वो नबी रसूलुल्लाह की एक हदीस के रावी हैं, बुखारी शरीफ की हदीस, खैरुकुम मन तअल्लमल कुरान वअल्लमा, तुम सब में बेहतरीन वो है जो कुरान सीखे और सिखाए, जिसका ताल्लुक कुरान पाक से। तो खाली हदीस रिवायत नहीं की, कोई हम जैसे थोड़ी थी, हदीसें पढ़ते जाओ पढ़ते जाओ, यहाँ से सुनी यहाँ से निकाल, अमल का जज्बा नहीं है, फहम की तौफीक नहीं। खाली हदीस की रावी नहीं थी, उन्होंने अमल करके दिखाया, अमल करके दिखाया। इन्हीं तारीख में ये बात मजकूर और मरहूम है कि उनकी गोद में हमेशा कुरान का नुस्खा हुआ करता था, हमेशा कुरान के हाफिज थे, बल्कि कुरान के जामे थे, एक लुगत पर एक किरात पर कुरान जो है वो तैयार करवाया और उसके नुस्खे तैयार करके जहाँ जहाँ इस्लामी ममालिक थे वहाँ वहाँ पहुँचा। उस्मान गनी की जिंदगी में ये वाकया कई बार जाहिर हुए, हतीम काबा में एक ही रात में पूरा कुरान पढ़ दिया, एक एक ही रकत एक ही रात
पूरा कुरान पढ़ता है। तो अल्लाह तआला ऐसे बंदों को छोड़ता है? अब उनका वक्त मौत देखो, इन्हीं बागियों ने इहाता किया, वह घेरा हुआ है, और फिर आखिर वो घर में दाखिल हो गए और उन पर वार किया। जब वार किया तो वो कुरान ही पढ़ रहे थे। ये आखिरी वक्त उसी ताल्लुक बिल-कुरान के साथ आया। अब ये क़यामत तक कुरान पढ़ते रहेंगे, क़यामत तक ये अमल लिखा जाएगा उनके लिए, और फिर जब क़यामत के दिन उठेंगे कुरान आपके हाथ में होगा, पढ़ते पढ़ते उठेंगे। दुनिया नफसी नफसी पुकार रही है और अल्लाह इनको कुरान पढ़ते हुए उठे, कुरान पढ़ते हुए। तो ज़ाकर स्मरते ही अपने रब के नाम का जिक्र करो और अपनी जुबानों को जिक्र का आदि बना दो, और खास तौर पे ऐसे अज़कार जो प्यारे पैगंबर से साबित है उन्हें इख्तियार करो। हमारे यहाँ असल अज़कार से लोगों की तवज्जो हटाई जाती है और बिदई अज़कार पर लगा दिया जाता है। हालांकि अज़कार की मसनून किताबें मौजूद हैं, मसनून अज़कार की कुतुब मौजूद है, बड़ा काम है उलमा का। नबी अलैहिस्सलाम ने अज़कार का इतना ज़खीरा छोड़ा है, कोई कमी नहीं, लेकिन फिर भी लोग दलाइलुल खैरात और फलां की बात बिदई और शिरकिया अज़कार, ये शैतान की साजिश। क्योंकि शैतान ये जानता है कि जिक्र जो है हर कलमा उसकी पुश्त पर कोड़े की तरह बरसता है, कोड़े की तरह बरसता है। नबी अलैहिस्सलाम की हदीस है, सनद में थोड़ा सा कलाम है, कि इन अब्द المؤمن ينزي شيطانه كما ينزي احدكم بعيره في الصدر, कि एक मोमिन बंदा अपने शैतान को थका देता है जैसे तुम मुसलसल सफर करके अपनी सवारी को थका देते। अल्लाह ने कहीं फरमाते हैं असल इसका मायना यह है कि मोमिन बंदा अल्लाह का जिक्र करता है और जिक्र का हर कलमा शैतान की पुश्त पर कोड़े की तरह पड़ता है। मोमिन ने क्या कहा? सुभान अल्लाह। जुबान से क्या कहा? सुभान अल्लाह। तो सिर्फ जुबान से नहीं कहा बल्कि समझो एक कोड़ा उसने शैतान को रसीद किया, अल्हम्दुलिल्लाह दूसरा कोड़ा, अल्लाह पर तीसरा कोड़ा। सुफियान सौरी का कौल है कि लैसा शैउन अक्ता ले ज़हरा इब्लीस मिन क़ौल ला इलाहा इल्लल्लाह, सबसे ज्यादा जिस जिक्र से जिस कलमे से शैतान की कब्र टूट जाती है वो ला इलाहा इल्लल्लाह, तो उसकी कमर टूटती है, उसकी वो कोड़े खा खा कर मांदा हो जाता, तो फिर वो अपनी नई सांस में तैयार करता है, मसनून अज़कार से गाफिल करता है, और अक्सरियत पर वो अपना गलबा जमाने में कामयाब, लोगों के हाथों बिदी अज़कार और सही अज़कार की तरफ आएंगे भी तो तरीका बिदत होगा। इज्तमाही जिक्र, इज्तमाही हलकात, बत्तियां बुझा दो, कहाँ लिखा हुआ है, हल्का बना दो, गुठलियों के ढेर लगा दो, कहाँ है ये? अब जिक्र तो बहुत जोर है लेकिन तरीका अल्लाह के नबी से साबित नहीं, बल्कि ला इलाहा इल्लल्लाह जो सबसे बेहतरीन जिक्र अफ़ज़ल जिक्र है ला इलाहा इल्लल्लाह। इसमें तो शैतान ने लोगों को खूब बेवकूफ़ बनाया, खूब उनको पकड़ा कि ला इलाहा इल्लल्लाह ऐसे मत पढ़ो, बल्कि जब ये जिक्र करो तो अपनी आवाज नाक से निकालो, नाक पता नहीं क्या सिस्टम है उसका अंदर, नाक से आवाज निकालो ला इलाहा, और आवाज को नाक में रोको और इल्लल्लाह कहते हुए सीने पर ज़र्ब लगा, इल्लल्लाह सीने पर ज़र्ब लगा, कहाँ ये तरीका? इन वो जिक्र जो शैतान की पुश्त पर कोड़े की तरह बरसते, शैतान ने उसी जिक्र को तुम पर इस्तेमाल किया, वो तुम पर कोड़े मारे, ये कोड़े तुम पर पड़ रहे। ला इलाहा इल्लल्लाह की तख्ती शैतान की दरियाफ्त, सूफिया कहते हैं कि 6 महीने सिर्फ ला इलाहा इल्लल्लाह ला इलाहा, और फिर अगले 6 महीने सिर्फ इल्लल्लाह इल्लल्लाह इल्लल्लाह, न ला इलाहा का कोई माना न इल्लल्लाह का कोई माना, ये जिक्र को काटना कहाँ लिखा? फिर शैतान की साजिश, ला इलाहा इल्लल्लाह तो आम लोगों का जिक्र है, खास लोगों का जिक्र क्या है? इल्लल्लाह, और खास खास लोगों का जिक्र क्या है? अल्लाह हू, उससे भी खास लोगों का जिक्र क्या है? हू कलमे से खाफे, जो जिक्र शैतान की पुश्त पर कोड़े की तरह बरसता लोगों को गाफिल कर दी। अब लोग इधर उधर भाग रहे हैं,
یہ یعنی ایک طریقہ ذکر مصنوعی شعبدہ بازی اسے اپنائے بیٹھے ہیں اور شیطان خوش. لیکن جن کے پاس دین خالص ہے, توحید خالص ہے, مصنوع طریقے سے جب وہ لا الہ الا اللہ کہتے ہیں تو سب سے زیادہ شیطان کی کمر ٹوٹتی. اتنا ذکر کرو, اتنا ذکر کرو کہ شیطان ماندہ ہو جائے, ماندہ ہو کر گر جائے اور آپ کو فرق لانے کی قابل نہ دے. وہ بندہ خوش نصیب ہے جو اپنے شیطان سے زیادہ طاقتور, اور اگر شیطان زیادہ طاقتور ہے آپ اس کے مقابلے میں کمزور ہیں تو آپ کو بچھاڑ دے گا, آپ پر غلبہ پا دے گا اور بڑا ہی خطرناک معاملہ ہوگا. تو غلبہ پانے کے لیے سب سے قوی ہتھیار آپ کو دیے گا ذکر اللہ, اللہ کا ذکر بزا کر اسم رب. پھر فصل نمازیں قائم کرو, نمازوں کی پابندی کرو, نمازوں کی اقامت ان تین طریقوں کے ساتھ ہے, وقت کی حفاظت کے ساتھ, اور اللہ کے پیارے پیغمبر کی جو سنت اور طریقہ اور آداب ہیں انہیں محفوظ رکھتے ہوئے, اور پھر جو حضور قلبی تضرع اور خشوع و خضوع اسے برقرار رکھتے ہوئے نمازیں قائم کرو. یہ تین اصول ہیں تمہاری کامیابی. قد افلح من تزکر وذکر اسم ربی فصل, اپنی زندگی کا حصہ بنا دو, اس مقام کو سامنے رکھتے ہوئے یہ پروگرام بنا دو, ہم نے فلاح حاصل کر لی, کامیابی حاصل کر لی. اللہ رب العزت نے یہاں ان تین اصولوں کا ذکر کیا, ان کو ہم نے اپنانا ہے بڑی توجہ کے ساتھ, دیانتداری کے ساتھ اپنا. ہاں اللہ تعالیٰ نے ایک رکاوٹ کا ذکر کیا ہے, اصول تو آسان ہے اپنا سکتے ہیں لیکن ایک رکاوٹ, اس سے خبردار رہو. اتنے آسان اصول ہیں لوگ پھر بھی کیوں نہیں آ رہے اس طرف؟ فرمایا کہ بل تؤثرون الحیاۃ الدنیا, کہ تم دنیا کی زندگی کو ترجیح دیتے, دنیا کی محبت, دنیا کا غلبہ, دنیا دنیا کرتے رہتے, مال مال کرتے رہتے. یہ رکاوٹ, یہ رکاوٹ, یہ ایک دیوار ہے. ان اصول ثلاثہ کی راہ میں محبت دنیا ایک دیوار, ایک رکاوٹ. تو دنیا کی محبت یہاں سے ضائع کرو, تعلق ہو دنیا سے لیکن ایک واجبی تعلق, دنیا میں رہو ایک مسافر کے طور پر لیکن ذہنی طور پر آخرت کے مقیم بن جاؤ, آخرت کے مقیم. دنیا کی کوئی چیز دیکھو آخرت کو یاد کرو, دنیا کی آگ دیکھو جہنم کی آگ کو یاد کرو. باسر و صالحین جب دیکھتے کچھ غفلت سی آ رہی ہے, لوہار کی بھٹی پہ چلے جاتے اور پگھلتا ہوا لوہا دیکھتے اور پھر بے ہوش ہو جاتے کہ یہ دنیا کی آگ ہے, جہنم کی آگ اس سے 70 گنا زیادہ ہے, کیا وہ سلوک کرے گی انسان کے ساتھ, بے ہوش ہو کر گر جائے. تو اصل وہ آخرت کا مقیم ہو, دنیا میں مسافر ہو. کل فی دنیا کا اللہ کا غریب اور عابر رسول. تو دنیا دنیا جو ہے یہ ایک رکاوٹ ہے, بت ہے, اس راستے میں ہائے ہے. اس کا علاج بھی ہے, یہ قرآن کتاب کامل ایک مکمل رہنما ہے. آگے علاج ذکر کیا, بل آخر تو خیر ابقا, دنیا کی محبت کو ظاہر کرنا ہے, اس بت کو توڑنا ہے تو وہ فکر آخرت, آخرت کو یاد کرو, قیامت کا وقوع, قیامت کا قائم ہونا. سورہ انفطار پڑھو, یہ سمام فطر, یہ سمام شقت, یہ صورتیں پڑھو, یہ قیامت کا وقوع ہے. نبی اسلام کی حدیث بھی, اگر وہ شخص دیکھنا چاہتا ہے قیامت کا قیام اور قیامت کا واقع ہونا, یہ صورتیں پڑھو. یعنی یہ قیامت کا چہرہ دیکھ کر یہ حال ہو, سور چاند ستارے بے نور, آسمان اور پہاڑ ریزہ ریزہ, قیامت کا چہرہ دیکھ. اور جب قیامت قائم ہو چکے گی تو کیا حالات ہوں گے, کیا معاملہ ہوگا. نبی اسلام کی حدیث ہے, لو رجل یجر علی وجهی یجر علی وجهی فی مرضات اللہ من یوم ولد الی یوم یموت, ہر ڈھکر یوم القیامۃ. ایک شخص اگر پیدا ہوتے ہی پکڑ لیا جائے, اس کو گھسیٹا جائے چہرے کے بل, چہرے کے بل گھسیٹا جائے اللہ کی راہ میں, جیسے بلال حبشی کو گھسیٹا گیا, پیدا ہوتے ہی وہ گھسیٹا جائے اور مرتے دم تک گھسیٹا جائے, اور اس کی موت بھی بڑھاپے میں ہے, یعنی 100 سال گھسیٹا گیا اللہ کی راہ, اللہ کی رضا کے لیے. جب قیامت کا چہرہ دیکھے گا, اٹھے گا, حق لہ یوم القیامہ, اپنی ساری نیکی کو حقیر سمجھے گا, میں نے کچھ بھی نہیں کیا. اس سے بڑھ کر ملائکہ, صدیوں اللہ کی عبادت کرنے والے, صدیوں تسبیحات اور استغفار کرنے والے, صدیوں جن کی نمازیں پڑھتے ہیں, کچھ فرشتے
पैदा होते ही सजदे में डाल दिए गए, वो क्यामत तक सजदे में रहेंगे, कुछ फरिश्ते रुकू में, वो क्यामत तक रुकू में रहेंगे, कुछ फरिश्ते क्याम में, वो क्यामत तक क्याम में रहेंगे, इतनी तवील उनकी नेकी। लेकिन जब क्यामत का चेहरा देखेंगे तो उनकी जुबान पर अल्फाज होंगे, सुभानका मा अबदनाका हक्का इबादतिका, या अल्लाह तू पाक है, हम तेरी इबादत का हक अदा नहीं कर सकते। किस कदर अमल की जरूरत है, किस कदर इस जाहिर व बातिन की सफाई की और तथहीर की जरूरत है, और फिर इस नूर की, इस नमाज की और हमारे सालेह की जरूरत है। तो ये एक मुकम्मल एक अल्लाह ताला ने मज़मून आपको दिया कि कामयाबी के तीन उसूल उनको अपना लो। रुकावट दुनिया की मोहब्बत, इंसान जो रुकावट, शैतान जो रुकावटें खड़ी करेगा, इस मोहब्बत दुनिया की मोहब्बत को तोड़ दो, इस बुत को तोड़ो। कैसे तोड़ना? फिक्र आखिरत की, बोल आखिरत खैर अरका, आखिरत को याद करो, जन्नत की नेमतों को याद करो, जहन्नम के अजाब को याद करो, ये दुनिया की नेमतें फीकी पड़ जाएंगी। अब्दुल्लाह मुबारक छोटे से किस्से पर बात खत्म करते, उनके दौर का एक मुहद्दिस वो कहते हैं कि मैं सोचता था कि अब्दुल्लाह मुबारक को हम पर इतनी फौकियत क्यों हासिल, हमारी तरह वो इंसान, हदीस पढ़ना पढ़ाना हमारा भी काम उनका भी काम, बाकी नमाजें रोजे ख़ियामुल्लैल वो भी करते हम भी करते, मगर उनकी ये नेक नामी, उनका ये दर्जा और मकाम और ये नेक शोहर कि लगता है वो चौदहवीं का चांद है आसमान पर चमक रहा है। वजह क्या है, फर्क क्या है? ये फर्क वो फरमाते हैं कि एक दिन वाजे हुआ, हम एक दावत में थे रात को, रात को एक शख्स ने दावत की थी, वो भी थे हम भी थे, अचानक चराग बुझ गया, चराग बुझ गया और कमरे में अंधेरा फैल गया। जो साहिब खाना था उसने चराग ठीक किया, कुछ वक्त लगा, 5 मिनट 10 मिनट, और फिर चराग दोबारा रोशन हो गया। तो मैंने देखा कि अब्दुल्लाह बिन मुबारक की दाढ़ी आंसुओं से भीगी हुई, आंसुओं से भीगी हुई। वजह क्या थी? कमरे का अंधेरा देख कर उन्हें कब्र का अंधेरा याद आ गया, वो अंधेरा कैसा होगा, वो जुल्मत कैसी होगी। ये वो लोग हैं, दुनिया में मुकीम तो हैं मगर मुसाफिर बनकर, असल मुकीम वो आखिरत के। अगर आखिरत के मामले को याद रखोगे, हमेशा मद्दे नजर रखोगे, तो ये सारे बुत दुनिया की मोहब्बत के टूट जाएंगे, और फिर ये जो उसूल सलासा, नेकी का रास्ता, फलाह का प्रोग्राम और कामयाबी का प्रोग्राम, इसे अपनाना आसान। व तौफीक बिइज़्निल्लाह तआला, अल्लाह पर मुझे और आपको तौफीक दे तज़किया नफ्स की, अल्लाह ताला हमारी ज़ुबानों को हमेशा अपने जिक्र से तर रखने की तौफीक दे, अल्लाह हमको नमाजी बना दे, हमारी औलाद को नमाजी बना दे, अल्लाह हमारे ज़ाहिर को बातिन को पाक और साफ़ कर दे, अल्लाह इस हाज़िरी को कबूल फरमा ले। इस मस्जिद में आने के लिए आपके उठे हुए एक एक कदम को अल्लाह ताला बरकतों से भर दे, और अल्लाह ताला हमें हमेशा इल्म नाफ़े अपने सीने में समेटने की और उसका अमल करने की तौफीक अता फरमा दे। अकूल कौली हाज़ा वस्तग़फिरुल्लाह लि वलकुम वआख़िरु दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।